नमस्ते। टेस्टी खाना बनाना में मैं वंदना आप सबका हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं आप लोगों के साथ काढ़ा बनाने की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये काढ़ा क्या होता है? ये होममेड घरेलू उपचार होता है। अगर मैं आपको कफ़ और कोल्ड की प्रॉब्लम है और ये प्रॉब्लम ज़्यादातर सर्दियों में काफ़ी होता है और सर्दी चल भी रही है, तो इस काढ़ा को अगर मैं आपको कफ़ कोल्ड हुआ भी है या नहीं हुआ है, आप हफ्ते में 2-3 बार इसको बनाकर पिएंगे ना, तो जल्दी आपको सर्दी खांसी की शिकायत नहीं होगी। और अगर मैं आपको ऑलरेडी सर्दी खांसी हुआ है, उसका उपचार ये काढ़ा बहुत अच्छा दवा का काम करता है। ये कोई उसमें नुकसानदेह चीज़ नहीं है, सब एकदम हेल्दी और घरेलू एकदम प्योर उपचार है। तो मैं अक्सर ये काढ़ा लिया करती हूँ। आज सोचा मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ, शायद आप लोगों को भी पसंद आए, आप लोगों के लिए कुछ बेनिफिट हो इस काढ़े से। तो चलो हम देखते हैं उसमें हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। इंग्रेडिएंट्स में हमें इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे मैंने 1.5 टीस्पून मैंने कुटा हुआ अदरक ले लिया है, 1 टीस्पून फुल एकदम लिया है चाय पत्ती, 1/2 टीस्पून मैंने गुड़ लिया है, 1 टीस्पून फुल मैंने अजवाइन लिया है, 1 टीस्पून मैंने लिया है सौंठ पाउडर, 1/4 टीस्पून लिया है ब्लैक पेपर कुटा हुआ, काली मिर्च का पाउडर, 1/4 टीस्पून मैंने लिया है नमक, यहाँ पे 1/4 टीस्पून है ये हल्दी, और ये है लौंग 4। तो यही हमारा इंग्रेडिएंट्स है। चलो अब हम बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने एक तपेली रख दिया है काढ़ा बनाने के लिए। अब इसमें मैं पानी ऐड कर दूँगी। इसमें मैं 2 कप पानी डाल रही हूँ, क्योंकि ये मुझे एकदम खौलाना है काढ़ा को। 2 कप डालना है तो हमें 1 कप ये काढ़ा बनाकर निकालना है। तो मैंने ये पानी डाल दिया। अब हमें क्या करना है, हमारा जितना इंग्रेडिएंट्स है इसमें ऐड कर देना है। बारी बारी मैंने सारा मसाला एक साथ ही इसमें डालना है, ऐसा आगे पीछे कुछ नहीं, क्योंकि इसको सब साथ में खौलाना है। इस तरह से सब ऐड कर देना है। अब इसको हमें बॉईल होने के लिए छोड़ देना है। इसको मिक्स कर लेंगे हम स्पून से। और इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स गए हैं सब एकदम गर्म ही है, क्योंकि जब शीत लगता है बॉडी में, जब सर्दी खांसी होती है, तो ये बहुत अच्छा उपचार है। सारा गरम गरम ही चीज़ इसमें डाला है मैंने, वो अंदर जाएगा ना, बॉडी में बहुत रिलीफ देता है ये काढ़ा। हमारा काढ़ा बॉईल होना शुरू हो गया है। अब 2 कप पानी इसमें मैंने ऐड किया है। अब इसको मुझे इतना बॉईल खौलाना है कि हमें 1 कप इसका करना है। यहाँ पे हमारा काढ़ा बनकर रेडी हो गया है। इसमें एक चीज़ और भी कर सकते हो आप। अगर मैं आपके पास तुलसी का पत्ता है, तुलसी का पत्ता भी इसमें डाल सकते हो। मेरे पास नहीं है, तो अब मैं आँच को बंद कर देती हूँ। हमारा काढ़ा बनकर रेडी हो गया है। अब इसको हम छान लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं 1 कप हमारा एग्जैक्ट एकदम बनकर काढ़ा रेडी हो गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा काढ़ा बनकर एकदम रेडी हो गया है। काढ़ा मीन्स एकदम कड़क होना चाहिए। जितना इंग्रेडिएंट्स मैंने डाला है, देख के आपको आइडिया लग गया होगा कि ये काढ़ा कितना कड़क होगा पीने में। तो कोई कोई इसको ना इस तरह से बिना मिल्क का नहीं पी पाता है, तो आप थोड़ा सा मिल्क डाल सकते हो, इसमें डाल कर पी सकते हो। लेकिन अगर मैं नहीं डालोगे ना तो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो इस तरह से हमारा काढ़ा बनकर रेडी हुआ है। आप देख सकते हैं एकदम अच्छे से। ये काढ़ा जो मैंने बनाया ना अभी, ये सर्दी खांसी में दवाई से ज़्यादा इफ़ेक्टिव ये काढ़ा होता है। आप एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करना। दवाई जितना अवॉइड कर सके कर देना चाहिए, हमारे हेल्थ के लिए ज़्यादा अच्छा ही होगा। तो आप लोग भी एक बार ज़रूर ये काढ़ा बनाकर ट्राई करना और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अब मैं आप लोगों को नेक्स्ट रेसिपी के साथ मिलती हूँ। थैंक यू, बाय।